2001 में स्टूडेंट इस्लामिक मूवमेंट ऑफ इंडिया सिमी पर पाबंदी के बाद केरला में सिमी को मुख्तिक शक्ल देने के लिए मतदीद खुफिया मीटिंग मुनकद की गई और इसी से पी एफ आई निकल कर आया पी एफ आई ने अपने ब्रांड को इस्लामी इसबाब के निजात दोहिंदा के तौर पर फरो दिया है और दलित मुस्लिम इतिहाद को तहरीक देने की कोशिश कर रहा है ताहिम इस एजेंडा के नीचे उसकी मतदद पोशीदा मकासद हैं जैसे हिंदू रहनुमाओं को निशाना बनाना फिरका वाराना तनाव बढ़ाना ज़बरदस्ती मजहबी तबादला करवाना और मोहब्बत जिहाद कोरोना के केमदादी इंदाद, कामों के लिए उनकी तंजीम को कोशिशों को जाहिर करने के लिए इस साल बीस जनवरी को पी एफ आई ने वजीर आला पुडुचेरी जनाब वी नारायण स्वामी को अपने प्रोग्राम के लिए मदु किया था वजीर अली ने पी एफ आई की खदमात पेश करने और पुडुचेरी के लोगों को बचाने पर उसकी तारीफ की जब वहाँ बिला खौफ ख़तरा कोरोना की वजह से हलाक होने वालों के आखिरी रसूमत अंजाम देकर बहरान पैदा हुआ मजीद उन्होंने माशरे के दोस्त की हैसियत से पी एफ आई पर जोर दिया नदा नाश्ता तौर पर वजीर अली ने कहा कि सुनामी के दौरान पी एफ आई के जरिए की गई खिदमत भी अच्छी थी दिलचस्प बात यह है कि सुनामी और जल्जले के दौरान पी एफ आई मौजूद ही नहीं थी जो दिसंबर दो हज़ार चार में आई थी मरकजी धारे में शामिल जमातों के सियासी रहनुमाओं को फंसाना पी एफ आई की एक उमदा हमत अमली है ताकि उनकी तंजीम को उनके माशर्ती और मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों को छिपाने के लिए इसकी तशहर की जाए मिसाल के तौर पर पी एफ आई पूरे मुल्क में छः सौ से ज़्यादा फौजदारी मुकदमात में मलूस है